अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से और खुश होंगे। जैसे कि विंटर सीज़न चल रहा है और विंटर में हमें अपनी स्किन केयर करनी चाहिए बहुत ज़्यादा, यानी हाइड्रेशन और मॉइस्चराइजेशन का काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। तो हमारे पास कोई एक ऐसी चीज़ होना लाज़मी है जो कि फ़ायदेमंद हो हमारे लिए, जो कि हमारी हाइड्रेशन या मॉइस्चराइजेशन को की रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल करती हो। तो ऐसी क्या चीज़ है जो कि ये सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करती है। तो आज जो प्रोडक्ट मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत ही ज़बरदस्त है और वन ऑफ माय मोस्ट फेवरेट प्रोडक्ट है ऑफ ओरीफ्लेम ब्रांड। एज़ यू ऑल नो कि मुझे ओरीफ्लेम ब्रांड कितना पसंद है। तो मेरा एक बहुत ही फेवरेट प्रोडक्ट है जिसका नाम है टेंडर केयर। You people can see this is the tender care of Oriflame brand and ये टेंडर केयर जो है वो मल्टीपर्पज़ है। इसमें आप जो है ना सिर्फ इसे एज अ लिप बाम यूज़ कर सकते हैं, बल्कि आप अपने क्यूटिकल्स के लिए, अपनी नेल्स की हाइड्रेशन के लिए, मॉइस्चराइजेशन के लिए, अपने जो एल्बो और नीस जो ब्लैक हो जाते हैं या आपके नकल्स जो है वो ब्लैक हो जाते हैं अगर, तो उसके लिए जो है ये काफ़ी बेहतर और अच्छा है। तो आज मैं आप लोगों से अपना लिप बाम कलेक्शन शेयर करूंगी और मेरा जो लिप बाम कलेक्शन है वो है ओरीफ्लेम का, और ओरीफ्लेम की ही मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे पास ये टेंडर केयर है। मैं टेंडर केयर और आपको दिखाती हूँ कि मेरे पास और कितनी डिफरेंट टेंडर केयर्स हैं। सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं पैकेजिंग की। तो ये पोमेग्रेनेट फ्लेवर में है। टेंडर केयर होती तो एक ही चीज़ है लेकिन डिफरेंट फ्लेवर्स में होती है। मुझे इतनी पसंद है कि मैंने सारे फ्लेवर्स मंगवाए हुए हैं। तो इसमें अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसकी पैकेजिंग क्या होती है। ये इसकी आउटर पैकेजिंग है, यानी इस तरीके से आता है। ये इनर पैकेजिंग है, आप ये देख सकते हैं। ये इसकी पैकेजिंग कितनी अच्छी है, बहुत ही क्यूट सा ये जो है मटका टाइप इसकी ये होती है, क्या कहते हैं, पैकेजिंग। और आप ये देख लें, ये देखें। और बिल्ली को भी ये भी आना था, एनीवेज इग्नोर इट, बिल्ली आई हुई है। ये देखिए, ये इसकी पैकेजिंग है और फ्रेगरेंस भी इसकी बहुत अच्छी और रिफ्रेशिंग है। तो ये पोमेग्रेनेट है, ये देखें आप, तो बिल्कुल न्यू रखा था। इसके अलावा मेरे पास डिफरेंट फ्लेवर्स में ये टेंडर केयर है, जैसे कि ये ब्लू फ्लेवर में है, तो ये ब्लूबेरी है, आई थिंक सो। होती एक ही चीज़ है लेकिन फ्लेवर्स डिफरेंट होते हैं। तो मैं आपसे अपना लिप बाम कलेक्शन भी शेयर कर रही हूँ। ये जो है आई थिंक चेरी है, आप ये देख सकते हैं। और ये थोड़ा सा ये आपका आई थिंक ब्लैक करंट है। हाँ, ये ब्लैक करंट फ्लेवर है, वन ऑफ माय फेवरेट। इसकी फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, यानी कि बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। थोड़ा सा अप्लाई करके देखते हैं इसे। बहुत ही अच्छी है। अच्छा जी, ये हो गया। फिर ये प्रोटेक्टिंग बाम है, ये बी वैक्स का है, आप ये देख सकते हैं। ये इसकी पैकेजिंग, ये काफ़ी अच्छी इसकी पैकेजिंग होती है, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और इसकी फ्रेगरेंस भी जो है ना हनी और सिनेमन जैसी होती है। तो ये तो रहे मेरे टेंडर केयर के लिप बाम्स जो कि आप मैं दिखा सकती हूँ। These all are the flavors which I'm having right now. I'm having more flavors of it, but right now I'm not able to show you because वो इधर उधर रखे हैं। गोल्डन कलर का भी मेरे पास वो रखा हुआ है। So ये सब मेरी मोस्ट फेवरेट टेंडर केयर लिप बाम है, या फिर आप कह लें टेंडर केयर, यानी कि आपको पूरे विंटर जो है काम आएंगी। तो ये मेरे पास लाजमी होती हैं एंड मुझे बहुत पसंद है। ना सिर्फ ये बल्कि ओरीफ्लेम की और भी लिप बाम्स है मेरे पास, जिनमें से लव नेचर की लिप बाम है। ये लव नेचर की कोकोनट लिप बाम है, बिल्कुल कोकोनट के फ्लेवर की है। इसकी फ्रेगरेंस आप ये देख सकते हैं, ये इसका टेक्सचर है। फिर मेरे पास है लव नेचर की, ये देखिए, लव नेचर का मेलन भी है। अमेजिंग फ्रेगरेंस, आई एम इन लव विद दिस। दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट। तो ये जो है, ये लिप बाम्स ओरीफ्लेम ब्रांड की हैं, लेकिन ये जो है कंपनी, जो मतलब ब्रांड की जो रेंज है वो डिफरेंट है। ये लव नेचर की हैं, जिसमें ये वाटरमेलन है, कोकोनट है और ये मैंगो है। तो ये जो फ्लेवर्स हैं ये सेम एज इट इज़, मतलब ऐसे ही हैं। और मुझे फ्रूटी जो फ्रेगरेंस है वो मुझे बहुत पसंद है। ये देखिए,
कितनी यूज़ हो चुकी है आप देख सकते हैं। तो ये पैकेजिंग होती है इसकी, ये लव नेचर की है, ये लिप बाम है। तो मेरे पास लिप बाम कलेक्शन जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ओरीफ्लेम ब्रांड का है। ये लव नेचर के 3 डिफरेंट फ्लेवर्स हैं। टेंडर केयर मैंने आपको भी शो किया। फिर इसके बाद जो है मेरे पास लिप स्पा भी है। लिप स्पा एक अलग ही चीज़ है क्योंकि इसमें SPF होता है, SPF 8 होता है जो कि आपको सन प्रोटेक्शन देता है। ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग का आता है। इसका सेपरेट रिव्यू भी मैंने शेयर किया हुआ है। काफ़ी अच्छी इसकी फ्रेगरेंस होती है इसकी भी। ये इस तरीके से आता है, आप ये देख सकते हैं पूरा। ये है, ये जो है लाइट पिंक शेड में है। और थोड़ा सा मैं आपको इसका अगर टेक्सचर दिखाऊं, ये देखिए, ये थोड़ा सा जो है आप ये देख सकते हैं, अगर आपको नजर आ जाए, ये कैमरा कैप्चर कर लिया। ये देखिए, थोड़ी सी ये इस टाइप की होती है। ये पिंक शेड में है। ये नेचुरल शेड में है, ये देख सकते हैं, जो कि मेरी बेटी ने ख़राब कर दी है। ये इतनी सी रह गई है, काफ़ी यूज़ हुई है ये भी, आप ये देख सकते हैं। तो ये है लिप स्पा, ये भी ये नेचुरल शेड में, ये देख सकते हैं बिल्कुल। ये ट्रांसपेरेंट है, दिस इज़ ट्रांसपेरेंट। और इसके अलावा मेरे पास ये 2 चीज़ें और हैं। ये लिप को मॉइस्चराइज करते हैं, इसमें थोड़ा शाइनी इफेक्ट है। ये स्पार्कल लिप ग्लेज है, इसका मैं सेपरेट रिव्यू शेयर करूँगी। और ये मिरर ग्लॉस है, ये रेड शेड में है। काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी रेंज है। सो आई एम इन लव विद दीज lip balms, and this is the lip balm collection, Oriflame lip balm collection of mine. So I really wanted to share with you guys because this is winter, and in winter we use these all. So like you can see, I'm having all of the flavors. ये देख सकते हैं, मेरे पास ऑलमोस्ट तमाम फ्लेवर्स हैं। गोल्डन वाला भी अभी नहीं, यहाँ नहीं है। येलो कलर का भी है, वो यहाँ नहीं है। ये है लव नेचर के। सो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये लिप बाम कलेक्शन पसंद आया होगा। और ये सारे लिप बाम जो है बेस्ट और बहुत बेस्ट और वर्थ बाइंग है। आप लोग चाहें तो इसे यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज मैं भी चीज़ रेकमेंड करती हूँ वो काफ़ी अच्छी होती है और ऑनेस्ट रिव्यू होता है। सो यू पीपल जस्ट कैन गो अहेड एंड जस्ट बाय इट फॉर योरसेल्फ and just enjoy, and just let me know if you have used. So inshallah I'll make more videos like this, and if you want me to make a skincare routine or a skincare video, so I'll just definitely make a video on that thing as well. I'll see you soon inshallah in my next video. Till then, take care of yourself. Allah Hafiz.